नमस्कार दोस्तों, EI यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, बारिश का मौसम अपने साथ अनेक तरह की बीमारियां भी लेकर आता है, जैसे खांसी, जुखाम, सिर दर्द, बदन दर्द आदि। इन बीमारियों के होने पर हम डॉक्टर के पास जाते हैं। कई बार समय न होने के कारण हम बीमारी को बढ़ा लेते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको घर बैठे ही इन बीमारियों से छुटकारा पाने के आसान तरीके बताने जा रही हूँ। जी हाँ, बिल्कुल सरल उपाय जो आपको घर पर ही करने हैं। तो चलिए अब आपको बताते हैं उपाय। अजवाइन के बारे में आप सभी जानते हैं। यह आपको आपकी रसोई घर में ही मिल जाएगी। सुबह खाली पेट सप्ताह में एक बार 1 चाय के चम्मच के बराबर अजवाइन पानी से निगल लें। निगलना है, चबाना नहीं है। यह सर्दी, खांसी, जुखाम, बदन दर्द, पेट दर्द, घुटने के दर्द से निजात दिलाएगी। छोटे बच्चों के लिए आधा चम्मच और बड़ों के लिए पूरा चम्मच अजवाइन लेनी है। गले में खराश व सूखी खांसी होने पर पीसी हुई अदरक में गुड़ और घी मिलाकर खाएं। गुड़ और घी के स्थान पर आप शहद का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। आशा करती हूँ जानकारी आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। चैनल को लाइक व सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।